नमस्कार दोस्तों, टेक्निकल ऑटो टेक में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मेरे पास BS6 का ECM आया है, महिंद्रा बोलेरो पिकअप 4 सिलेंडर वाला MD1 का ECM है और उसमें जो SPC 58 का इसके अंदर CPU आता है। तो इसमें कस्टमर का कंप्लेंट है कि गाड़ी रनिंग में गाड़ी बंद हो गया ऑटोमेटिकली, और उसके बाद है ना नो कम्युनिकेशन, मतलब जब भी स्कैनर मैंने कनेक्ट किया तो उसके ऊपर स्कैनिंग ही नहीं हो रहा है गाड़ी, मतलब इन शॉर्ट गाड़ी स्कैनिंग नहीं हो रहा है। तो फाइनली मैंने जो उसका है ना, मैंने ECM के अंदर मुझे फॉल्ट लगा, तो मैंने ECM को मैंने खोला है, आपको दिखाता हूँ और आपको प्रॉब्लम भी दिखाऊंगा कि ये प्रॉब्लम कहाँ पे था। तो ये MD1 लिखा है इधर, ECM MD1, तो MD1 BS6 में आता है और ये इसका मदरबोर्ड है। तो इसके अंदर दो प्रॉब्लम मुझे मिले, जो गाड़ी स्कैन नहीं हो रही थी और गाड़ी स्टार्ट भी नहीं हो रही थी। तो मैं आपके साथ शेयर करूंगा वो फॉल्ट कहाँ पे है। तो इसके अंदर देखेंगे ना, तो यहाँ पे जो ग्राउंड का वायर है तो मैं दिखाता हूँ, यहाँ पे दिखा रहा है, ये देखो। और उसमें और एक देखा कि बाहर है ना वायरिंग इंटरनल शॉर्ट हो गई थी, इसके बाद ये प्रॉब्लम आया था। तो इसके अंदर ये जो ग्राउंड का जो पिन है, यहाँ से ये पूरा मेल्ट हो गया, अंदर के साथ के तीनों भी पिन है ना मेल्ट हो गए। इसके अंदर भी दो है, तो एक प्रॉब्लम मिला और साथ में और एक फॉल्ट आपके साथ शेयर करूँगा। तो यहाँ पे इसका जो पावर ऐसी देखेंगे ना आप, तो ये जल गए। तो वायरिंग बाहर शॉर्ट होने की वजह से इसका पावर ऐसे भी उड़ गया, और साथ में इसका जो पिन है, ये तीनों पिन ग्राउंड का, ये तीनों पिन जल गया। इसकी वजह से ये ECM कम्युनिकेशन नहीं हो रहा था स्कैनर के साथ में। तो इसको अपन रिपेयर करते हैं, और वीडियो बनाने का मकसद था कि जो BS6 के अंदर जो प्रॉब्लम आता है तो आपको भी पता होना चाहिए कि कैसा प्रॉब्लम रहता है। तो उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो से आपको फ़ायदा हासिल होगा। जय हिंद, जय महाराष्ट्र।